देखो टूनी चिड़िया, मैं तुम्हारे लिए ऐसे आलू लाया हूँ। देखो टूनी चिड़िया, मैं तेरे लिए डस्टबिन लाया हूँ। ले टूनी चिड़िया, मैं पैसे पपीता लाया हूँ। ले टूनी चिड़िया, मिट्टी का घर। ले टूनी चिड़िया, ऐसे अनार लाया हूँ। ले टूनी चिड़िया, तुम्हारे लिए कितनी अच्छी कुर्सी लाया हूँ। है चंदा मामा, मैं किधर जाऊँ? मुझे कोई अच्छा सा रास्ता बताओ, इन दोनों के बीच में फंस गई हूँ। और देख टूनी चिड़िया, हेल्प तो मैं तुम्हारी कर दूंगा। पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करवाओ और वीडियो को लाइक करवाओ, फिर मैं तुम्हें बहुत अच्छा रास्ता बताऊंगा। मेरी प्यारी से दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से, फिर चंदा मामा मुझे बहुत अच्छा रास्ता बताएगा। टूनी चिड़िया, तुम्हारे प्यारे से दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना शुरू कर दिया है। मैं तुम्हें अच्छा सा रास्ता बताऊंगा, तुम बंटी कबूतर हो जाओ।